रही है राजस्थान के जोधपुर शहर से, जहां दोपहर 3:21 पर भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता का अंदाजा लगाना मुश्किल है, लेकिन इसके तेज झटके से लग रहा है तीव्रता बहुत ही तेज थी। आज अमावस के दिन 18 नवंबर 2017 को दोपहर 3:21 के आसपास भूकंप का तेज झटका महसूस किया गया। मैं सो रहा था बेड पे, अचानक ही बेड हिला, पंखे हिलने लग गए। दोपहर का समय था, सब लोग आराम कर रहे थे, मैं भी आराम कर रहा था। उसी समय अचानक एक तेज झटका महसूस किया गया। एक बार तो समझ में नहीं आया हुआ क्या है। आखिर पता चला किसी की अचानक आवाज़ आई कि अपने अपने घरों से बाहर आ जाइए। मैंने भी बाहर जाकर देखा तो पता चला कि सब लोग अपने घर से बाहर आ चुके थे। यकीनन मैंने पहली बार ऐसा झटका